हाय फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे अबाउट द स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ कंबशन। तो आपको जैसे कि पता है कि जो कंबशन रिएक्शंस होती हैं, वो कैसी होती हैं? एक्सोथर्मिक इन नेचर, मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे ड्यूरिंग दिस रिएक्शन हीट इज रिलीज्ड। सो दीज टाइप ऑफ कंबशन रिएक्शंस, दीज आर इम्पोर्टेंट इन द इंडस्ट्री, इन द रॉकेटरी एंड इन द अदर वॉक्स ऑफ लाइफ। तो लाइफ में आपको, मतलब आपके सराउंडिंग में इतने एग्जांपल्स मिलेंगे जहां पे कंबशन होगा एंड इट विल बी रियली रियली हेल्पफुल फॉर यू। सो नाउ व्हाट इज स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ कंबशन? सो स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ कंबशन, इट इज डिफाइंड एज द एंथैल्पी चेंज, मतलब जब एंथैल्पी में चेंज आए पर मोल ऑफ अ सब्सटेंस जब वो कंबशन के थ्रू पास करे एंड ऑल द रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स being in their standard states at the specified temperature. So standard enthalpy of combustion kya hua? Enthalpy change per mole of the substance jab wo substance undergoes the combustion process. So yahan pe kya hoga ki sari ki sari jo reactants or products hain, they all will be present in their standard state and this standard state will be determined at a specified temperature. मतलब एक particular temperature जो specify होगा जब हमारे ये substances जो हैं standard state में होंगे and they will undergo the combustion process, उसको हम कहेंगे standard enthalpy of combustion. Cooking gas in cylinder, it contains mostly the butane, that is C4H10. So during combustion of 1 mole of butane, तो जब आप इस hydrocarbon butane का आप combustion करेंगे तो क्या होगा? Almost 2658 kilojoule of heat will be released. तो क्योंकि heat release हुई मतलब exothermic reaction, तो जब इसकी हम यहाँ पे combustion reaction ही लिखेंगे, so combustion में क्या होता है कि carbon will get converted to the carbon dioxide and hydrogen will be converted to the water, और ये हमारी heat of combustion है. Negative sign किस लिए? क्योंकि हमारी जो heat of combustion होती है वो negative तब होती है जब exothermic reaction हो. And now because combustion is an exothermic reaction, so it is negative. ऐसे ही अगर आप glucose का conversion लिखेंगे, तो इतनी energy जो है, इतनी heat जो है आपकी वो release होगी. तो ये glucose की conversion reaction है, and this much amount of the heat will be released. Our body also generates energy from the food by the same overall process as combustion. तो हम जो खाना खाते हैं, हम complex food लेते हैं, और further हमारा जो digestion process है, उसमें क्या होता है कि ये जो complex food आप खाते हैं, it gets converted into the simpler ones. तो जब ये conversion हो रहा होता है, तो क्या होता है कि यहाँ पे energy जो है वो release होती है. तो this energy release is just similar to that of the combustion reaction. Although the final products are produced after a series of complex biochemical reactions that involves the enzyme. So, yahan pe aapka jo final product form hoga, it will be formed after the complex biochemical reactions ki proper series hogi, uske baad wo produce hoga and these reactions will be carried out by the enzymes. So, ye hamari thi standard enthalpy of combustion. Here is a question. Combustion of 1 mole of benzene takes place at 298 Kelvin and 1 atm. तो जब आप benzene, 1 mole of benzene की combustion करते हैं, तो क्या होता है? This reactions occur at a temperature of 298 Kelvin and 1 atm pressure. अब combustion होगी तो हमारे CO2 और H2O जो है, वो produce होगा and this much amount of heat is liberated. तो ये क्या हुई हमारी exothermic reaction? Now you have to calculate the standard enthalpy of formation of the benzene. तो आपको delta heat of formation for benzene निकालना है and the standard enthalpy of formation of CO2 and water, these are given to you. तो यहाँ पे अब इस question को हम solve करते हैं. So now the formation of benzene, 6 carbon that are from graphite, they will combine with the H2 gas so as to give you benzene. तो आपको यहाँ पे इसकी हीट ऑफ फॉर्मेशन निकालनी है. आपको क्या दिया हुआ है? सबसे पहले जो दिया है वो चीज आप यहाँ पे अच्छे से लिख लें. तो एंथैल्पी ऑफ कंबशन ऑफ 1 मोल ऑफ बेंजीन, इसकी रिएक्शन आप पहले लिखें एंड दिस इज गिवन टू यू. दिस ऐसे ही आपको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ CO2 दिया है, सो C+O2 गिव CO2. तो ये आपकी यहाँ पे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ CO2 आ गई. ऐसे ही आपको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वॉटर जो है वो दी हुई है, तो H2
will react with the O2 to give H2O and this will be your heat of formation जो आपको दी हुई है. तो अब क्या होगा, आपको क्या करना है, आपकी जो ये वाली इक्वेशन है इस इक्वेशन को आपको मल्टीप्लाई करना है बाय 6 एंड इस इक्वेशन को आपको मल्टीप्लाई करना है बाय 3. तो अब आपकी फाइनल इक्वेशंस जो आएंगी वो ये आ जाएंगी यहाँ पे. अब आपको इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पे सम अप करना है, तो दोनों को ऐड कर दीजिए. तो ऐड करने के बाद आपकी जो इक्वेशन आएगी वो आपकी इस तरीके से ये इक्वेशन यहाँ पे आ जाएगी. तो दोनों को ऐड किया तो इनका सम यहाँ पे ये आ गया. अब आपकी जो सेकेंड इक्वेशन है ऊपर उसको आप क्या करिए, उसको रिवर्स कर दीजिए. तो ये आपकी सेकेंड इक्वेशन है, इसको अब हम उल्टा करके लिख देंगे क्योंकि आपको इस तरीके से अरेंज करना है कि आपकी फर्स्ट वाली जो इक्वेशन है वो आ जाए. तो जब आप इसको अब रिवर्स करके लिखेंगे आपको क्या करना है, आप इसको ये जो आपकी इक्वेशन है फिफ्थ और सिक्स को आपको ऐड कर देना है. सो आप जब आप फिफ्थ और सिक्स को यहाँ पे ऐड कर देंगे इन दोनों इक्वेशंस को, फाइनल इक्वेशन आपकी वही आ जाएगी जो कि हीट ऑफ फॉर्मेशन की इक्वेशन है और यहाँ से आपको डेल्टा हीट ऑफ फॉर्मेशन फॉर बेंजीन जो है वो यहाँ से मिल जाएगा. तो जस्ट आपको पहले जो जो डाटा दिया है उसको लिखो, फिर अपनी इक्वेशन को इस तरीके से अरेंज करो कि फाइनली आपको वो इक्वेशन मिले जो क्वेश्चन में आपसे पूछी गई है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द स्टैंडर्ड हीट ऑफ कंबर्शन. थैंक यू.